तो भैया एक नॉर्मल सा वीडियो शूट कर रहे हैं। आप लोग कहाँ से आए हैं? एमपी से। एमपी से। तो आप लोग के लोकेशन कैसा लगा? बहुत ही अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा। आपका यहाँ आके पूरा दिल तो हैप्पी है ना? वो फुल हैप्पी है, फुल हैप्पी। और आप भाई, आप कहाँ से आए हैं? हम भी साथ में ही हैं। साथ में ही है। तो आप लोग को सब लोग साथ में है। तो आप लोग को ठीक लगा यहाँ पे लोकेशन? एक नंबर। एक नंबर है। और आप लोग को यहाँ पे दोबारा आने का मौका मिला, आप लोग यहाँ पे आना चाहेंगे? आएंगे, लेकिन इस बार वहाँ तक नहीं जा पाए हैं। अगले बार जाएंगे। क्यों? ऐसे ही, अभी टाइम नहीं है इसलिए। अच्छा, भाई लोग काफी पीछे बाकी, ठीक है भाई लोग से मिलकर हमको ठीक लगा। थैंक्स ब्रो। ठीक है भाई, धन्यवाद। थैंक्स भाई।